वेलकम टू लर्न विद फन। क्लास सेकंड का मैथ्स चैप्टर नंबर 14 रीड कर रहे हैं। बर्ड्स कम बर्ड्स गो। पेज नंबर 121 121। तो चकाचक टोली के बारे में पढ़ते हैं। क्या है ये बच्चे हैं जो क्लीन कर रहे हैं, सारा अपना गार्डन वगैरह, अपनी स्ट्रीट्स, अपनी गलियां साफ कर रहे हैं। सो चकाचक इन हिंदी मीन्स क्लीन एंड शाइनिंग। चकाचक का मतलब होता है हिंदी में क्लीन एंड शाइनिंग। चकाचक टोली इज द नेम ऑफ अ ग्रुप ऑफ अ चिल्ड्रेन हु वर्क टू क्लीन देयर पार्क्स। और ये कुछ चकाचक एक टोली, एक ग्रुप का नाम है। उसमें कुछ बच्चे हैं जो कि अपने पार्क को क्या करते हैं, क्लीन करते हैं, साफ करते हैं, चकाचक करते हैं। श्रेया कलेक्ट्स द मनी एंड राइट्स इन हर डायरी। श्रेया ने कलेक्ट करी मनी और अपनी डायरी में लिख लिया। हेल्प श्रेया टू फाइंड हाउ मच मनी इज लेफ्ट एट द एंड ऑफ द मंथ। अब हमें क्या करना है, श्रेया को हेल्प करना है कि अक्टूबर के मंथ में लास्ट में कितने पैसे बच गए। तो अक्टूबर 3 में उन्होंने कलेक्ट किए थे ₹60। अक्टूबर 7 बॉट अ ब्रूम फॉर ₹18। ब्रूम लेकर आए थे, झाड़ू लेकर आए थे 18 रुपए का। अक्टूबर 12 में ब्रॉट अ फिनाइल की बॉटल लेके आए थे जो कि 25 रुपीज की थी। अक्टूबर 25 को कलेक्ट किए थे 27 फ्रॉम द कार्ड्स वी मेड। सो अब हमें आंसर बताना है टोटल मनी कलेक्टेड। टोटल मनी कलेक्टेड मीन्स जितने उन्होंने कलेक्ट किए पैसे। तो अक्टूबर 3 को उन्होंने देखो 60 रुपीज कलेक्ट किए थे एंड अक्टूबर 25 को उन्होंने कलेक्ट किए थे 27। ठीक है, दैट मीन्स 60 प्लस अक्टूबर 3 को कलेक्ट किए थे एक, और एक अक्टूबर 25 को। 3 को कलेक्ट किए थे 60 रुपीज और अक्टूबर 25 को कलेक्ट किए थे 27। मतलब इन दोनों का टोटल अमाउंट 0 + 7 इज 7, 6 + 2 इज 6, 7 8 8। तो टोटल मनी कितनी कलेक्ट हुई इनके पास, 87 रुपीज। ओके, टोटल मनी स्पेंड, कितनी उन्होंने स्पेंड कर दी। स्पेंड करी, पहले वो 18 रुपीज का ब्रूम लेकर आए, 25 रुपीज की फिनाइल लेके आए। तो 87 में से इसका आंसर मैं यहाँ करवा रही हूँ आपको सेकंड का। 87 रुपीज टोटल थे। सबसे पहले वो लोग कितना स्पेंड किया उन्होंने, स्पेंड वाला ही निकालना है सिर्फ। ओके, तो सबसे पहले वो क्या लेकर आए थे, ब्रूम लेके आए थे 18 रुपीज का एंड 25 रुपीज की फिनाइल। तो ये स्पेंड मनी आ जाएगी, टोटल स्पेंड मनी। 8 in the mind, 5 in the fingers, 4 and 5, 8 9 10 11 12 13 13 हो गया। 1 कैरी जाएगा, 3 नीचे आएगा। 2 + 1 is 3, 3 + 1 is 4। 43 रुपीज टोटल उन्होंने स्पेंड कर दिए। ठीक है, तो इधर आएगा ₹43 जो उन्होंने स्पेंड कर दिए। मनी लेफ्ट एट द एंड ऑफ द अक्टूबर। अक्टूबर में कितना लेफ्ट रह गया, देखो टोटल मनी उनके पास थी 87 रुपीज, जिसमें से उन्होंने स्पेंड कर दिया था अमाउंट अपना 43 रुपीज। तो कितना लेफ्ट रह जाएगा, तो उसके लिए हम माइनस करेंगे 43 में से 7। 3 के बाद क्या आता है, 4 5 6 7। कितनी स्टिक्स बनाई, 1 2 3 एंड 4 4। और 8 में से 4 गया 4। तो लेफ्ट मनी कितना रह गया उनके पास, लेफ्ट मनी 44 रुपीज। ठीक है, ये हमारी लेफ्ट मनी हो गई। If you like my channel, please subscribe and don't forget to share with your loved ones. Thank you.